माशाल्लाह जी, चेक करें माशाल्लाह, बहुत प्यारी और खूबसूरत जी गायें हैं। और अभी अभी बच्चा इसने दिया है माशाल्लाह, बहुत प्यारा और खूबसूरत। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। चेक करें जी माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं आपका भाई उमर फ़ारूक और हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है हाई एनिमल व्लॉग चैनल। हम डेली आपके लिए नई से नई वीडियो लेकर आते हैं फार सेल जानवरों की। तो ये चेक करें माशाल्लाह, बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत गायें हैं। और मालिक से पूछेंगे कि कितनी इसकी प्राइस है। हसन भाई जो ख़रीदो फ़रोख्त का काम करते हैं, तहसील मेलसी ज़िला विहाड़ी, खू कुडना वाला। ठीक है जी, गुदपुर बुद्धो रोड है जी। ये चेक करें माशाल्लाह, बहुत प्यारा और ख़ूबसूरत सा क्यूट सा एक बच्चा दिया इसने माशाल्लाह। चेक करें जी माशाल्लाह, अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए माशाल्लाह। और ये जी चेक करें जी, जैसे मालिक साहब हमको बताएंगे हसन भाई, और वो चाचू जी खड़े हैं हमारे। ठीक है, चारा वगैरह इसको डाल दिया है, चारा वगैरह खा रही है। अभी अभी तकरीबन 10 मिनट हुए हैं जी इसने बच्चा दिया है। देखें चेक करें माशाल्लाह। सर्दी है तो सर्दी में अभी कहाँ पर है, धूप में बिठा दिया इसको। और गायें भी पूछेंगे कौन सी नस्ल है, और फार सेल है जी ये। ठीक है माशाल्लाह, बहुत प्यारी और खूबसूरत गायें हैं जी माशाल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। और ये भी गायें यानी कि जो यहाँ पर आती हैं तो फार सेल ही आती हैं टोटल गायें। चेक करें माशाल्लाह, एक से एक आला नस्ल की गायें यहाँ पर मौजूद हैं। ठीक है, फार सेल हैं। हसन भाई आ गए हैं, इनसे हम जानेंगे कि इनकी प्राइस क्या है और क्या एक टाइम का दूध कितना देगी और प्राइस क्या है। अगर ख़रीदना चाहे तो आप इनसे रब्ता भी कर सकते हैं। हमारा एरिया सराइकी है तो हम इनसे सराइकी में बात करेंगे ताकि हमें बोलने में भी आसानी हो, उसको जवाब देने में आसानी हो। अस्सलाम हसन भाई, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। तबीयत से ठीक है? एक केड़ी गाँव है लाले? ये लाला क्रॉस गाय होन सुई डा मिनटो नाले। जी जी माशाल्लाह। हाल चंगा जाया बच्चा। जी जी माशाल्लाह। जी माशाल्लाह, सही वाल है। सही वाल है बच्चा, वो मटाला सही वाल है, सोना बच्चा माशाल्लाह। आप क्रॉस है जे होने सुई वाले। जी जी लाया से जी जी। मतलब होने सुई। प्राइस चौकी है लाले? ये प्राइस है 1,70,000 रुपये। 1,70,000 रुपये। ये जी ये गायें अभी अभी सुई है ताज़ी, और 1,70,000 रुपये इसकी प्राइस है। ये बच्चा साहिवाल का है, पेवर गुंबड़ वाला। ये चेक कर लें माशाल्लाह। ये चौखन दिया लाले? लाला ये फार्म में को हाली है तकरीबन डा एक ने दे रही सी। डा झाड़े दे रहे दे रहे थे। जिठी हुई गाय है माशाल्लाह, चड्डा चड्डा चंगा बना दी है माशाल्लाह। देने वाली गाय 8 किलो एक टाइम का दूध देसी। वारा चौखा है? वारा इको है त्रीजा वारा। प्राइस चौकी है लाले इंदी? प्राइस इंदी है 3,30,000 रुपये फाइनल का। फाइनल प्राइस है 3,30,000 रुपये। फार्मी है माशाल्लाह जी, सोनी गाय माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजर बात तो बचावे। चेक करो जी माशाल्लाह। परली केड़ी है? महीना हाली को दे रहे। ए पेवर फार्मी है माशाल्लाह जी। चेक करें, ये भी फार सेल मूछ वाली ढूंढी है, दूध आंदे माशाल्लाह जी। चेक करें, बहुत असील है। और मेरे बराबर कद चेक कर माशाल्लाह जी। चेक करें, कद भी एक आदमी यानी कि 7 फुट का भाई का कद है, और 7 फुट ही माशाल्लाह इसका कद है। चेक कर लें, और बहुत असील है, बहुत प्यारी और खूबसूरत है। चौकी प्राइस लाले? लाला इंदा 4 लाख रुपये। 4 लाख रुपये प्राइस है जी। चेक करें माशाल्लाह, पेवर फार्मी है। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। चेक करें जी माशाल्लाह, बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत सी गायें जी माशाल्लाह। चारा इनको डाला हुआ है, खा रहे हैं इस वक्त। चारों जानवर जो हैं इस वक्त फार सेल हैं जी। ये चेक करें माशाल्लाह। प्राइस हसन भाई ने हमें बता दी है। और मैं आपका भाई उमर फ़ारूक, हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड वाचिंग फॉर वीडियोज़ करें। अपने मेज़बान फ़ारूक को दीजिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो में फिर आएंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। ये चारों जानवर भाईजान फार सेल हैं, और ये गायें अभी अभी ताज़ी भी आई है माशाल्लाह। चेक करें, ये भैंस और इसका भी ये बच्चा।